पता नहीं कहाँ होगा बारिश के टाइम पे। लेकिन एक सेकंड यार, ये किसका पैर है? साले तेरी तो मैं इतनी फिक्र कर रही हूँ और तू यहाँ पर गधे घोड़े बेच के सो रहा है। सोता क्या है साले, अभी उठ यहाँ से। अबे यार यहाँ से तो किसी तरीके से भागना ही पड़ेगा। अबे साले चिरकुट, मैं भी देखती हूँ कैसे तू यहाँ से बच के भागता है। आज से यही तेरा घर है। चलो यार, अब तो चैन की सांस ले पाऊंगी मैं। अरे एक सेकंड यार, ये कैसी आवाज थी? अबे साला कमीना फिर से भाग गया है। इसको तो मैं देख लूंगी। आप लोग लाइक सब्सक्राइब करो दोस्तों।